درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. بہت اچھی فرمائش ہے کہ شہادت کے تعلق سے بھی تقریر کریں. یہ فرمائش آئی ہے تو جو دہکتی آگ کے شولوں پہ سویا وہ حسین, جس نے اپنے خون سے دنیا کو دھویا وہ حسین, جو جواں بیٹے کی میت پر نہ رویا وہ حسین, جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین, جس نے اپنے بچوں کی دے دی سخاوت وہ حسین, ہنس کے جس نے پی لیا جام شہادت وہ حسین, جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, گھر کا گھر سب سپرد خدا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. کتنے مہکے ہوئے ہیں مدینے کے پھول, کربلا تیری قسمت پہ لاکھوں سلام. جدھر جدھر اٹھے نظر حسین ہی حسین ہے, شجر شجر سمر سمر حسین ہی حسین ہے. نماز کو اذان کو رسول کے بیان کو کیا ہے جس نے معتبر, حسین ہی حسین ہے. دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد, ہے ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد, قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کر بولے یا رسول اللہ. یہ مہینہ اسلامی سال کا آخری مہینہ اور آنے والا مہینہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ, یہ ذوالحجہ ہے. آنے والا مہینہ محرم شریف کا, بیچ میں دس مہینے اور ہیں, سفر, ربیع الاول, ربیع الاخر, جمادی الاول, جمادی الاخر, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالقعدہ, آخری مہینہ ذوالحجہ, پہلا مہینہ محرم. اسلامی سال شروع ہوتا ہے محرم سے اور ختم ہوتا ہے ذوالحجہ پہ. ڈاکٹر اقبال صاحب کہتے ہیں, غریب و سادہ ورنگی ہے داستان حرم, نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. مطلب یہ کہ یہاں دانشور حضرات بیٹھے ہیں, تعلیم یافتہ حضرات بیٹھے ہیں, مفکرین ہیں, پڑھے لکھے سامعین ہیں, تو یہ بات آپ کی سمجھ میں خوب آئے گی. ایک بار پیش کی بولیں محبت سے سبحان اللہ. اسلامی سال کا آغاز بھی قربانی سے, اسلامی سال کا اختتام بھی قربانی. ہم شروع بھی قربانی سے ہوتے ہیں, ختم بھی قربانی پہ ہوتے ہیں. اس ذوالحجہ میں آپ نے کیا کیا؟ قربانی کی نا, قربانی کی نا, ارے بھائی کی نا قربانی. دس ذوالحجہ میں, گیارہ میں, بارہ میں کی نا. اس ذوالحجہ میں 2019 ہے, یہ انگریزی سن ہے 2019 عیسوی, لیکن 1440 ہجری ہے, 1440 ہجری. اور شہادت کب ہوئی امام حسین کی؟ 61 ہجری میں. کتنی؟ 56 سال 5 مہینہ 5 دن عمر شریف تھی, جمعہ کا دن تھا, محرم کا مہینہ تھا, 10 تاریخ تھی 61 ہجری. اور موجودہ ہجری کتنی ہے؟ 1440. محرم میں ہجری میں اضافہ ہوگا 1441. لیکن موجودہ ہجری 1440, شہادت ہوئی 61 ہجری میں. اب 1440 سے 61 گھٹائیے, بتائیے کتنے بچے؟ 1379. صحیح ہے جواب. ایک بار اور حساب کیجیے, بہت مضبوط ہے آپ کا حساب, مل کر بولیے سبحان اللہ. یعنی امام حسین کی شہادت کے 1379 سال ہو گئے, لیکن جو گولیا میں
मशरकी चंपारण में मुझे पर्चा दिया गया कि इमाम हुसैन की फजीलत बयान कीजिए, इमाम हुसैन की शहादत बयान कीजिए, इमाम हुसैन की मनकबत पेश कीजिए। मैं सोचने लगा 1440 हिजरी है, 1379 हिजरी, 1379 साल शहादत के हो गए, तवज्जो चाहूंगा, 1379 साल हो गए शहादत के, लेकिन आज भी जिक्र हुसैन जिंदा है। जोर से बोल दे सुभान अल्लाह, इमाम हुसैन के मानने वाले जिंदा है, इमाम हुसैन की महफिलें सजाने वाले जिंदा है, इमाम हुसैन की मनकबत पेश करने वाले जिंदा है, इमाम हुसैन के नाम पे तन मन धन की कुर्बानी पेश करने वाले जिंदा है। गोया तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से अजीमी, हजरत अल्लामा ज़िक्रुल्लाह साहब तिबला। इमाम हुसैन भी जिंदा है, इमाम हुसैन के चाहने वाले भी जिंदा। तो अर्ज कर रहा था मैं कि ज़िलहिज्जा में अपने कुर्बानी की, सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह, मेरी माँ मेरे बाप आपके कदमों पे कुर्बान, माँ हाज़िहिल अज़ाही या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या है? तो आका ने फरमाया सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम जाने आलमीन ने फरमाया। हजरत सोहराब कादरी भाई ने मेरा ख्याल रखा है तो मैं भी सोहराब कादरी का ख्याल रखूंगा। तकरीर बहुत लंबी नहीं होगी, और बहुत लंबी नहीं होगी तो बहुत छोटी भी नहीं होगी। क्या बात है, जो महफिल में रौनक इस रौनक को देखते हुए एक शेर पेश करता हूँ। इधर देखे मेरी तरफ, कि बज़्मे सरकार कहीं जब भी सजी देखी है, बज़्मे सरकार कहीं जब भी सजी देखी है, बज़्मे सरकार कहीं जब भी सजी देखी है, इश्क वालों की वही भीड़ लगी देखी है। जिंदाबाद माशाल्लाह, क्या बात है, इश्क वालों की वही भीड़ लगी देखी है, लौहे महफूज हो कुरान हो या उनकी हदीस, इस तरफ देखा वही नात लिखी देखी है। तो सहाबी ने पूछा आका ये कुर्बानी क्या है? तो सरकारे दो आलम नूरे मुजस्सम रसूले मुहतशम शफीउल उम्म शेरे यारे इरम ताजदारे हरम सैयदुल अरब वल अजम साहिबे जुदो करम ने फरमाया ये तुम्हारे बाप हजरत इब्राहिम की सुन्नत है। सहाबी ने पूछा आका मेरी माँ मेरे बाप आपके कदमों पे कुर्बान, ओ मेरे आका इस कुर्बानी में हमारे लिए सवाब क्या है? आका ने फरमाया लिकुल्ले शारतिन हसना, कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी। मैदाने में नामे हजरत इब्राहिम ने हजरत इस्माइल से फरमाया या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा क़ाल या अबती फ़अल मा तुमरु सतजिदुन इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। हजरत इब्राहिम ने फरमाया नूरे नजर मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, बता तेरी क्या राय है? हजरत इस्माइल ने कहा अब्बा जान हुक्म खुदा की तामील कीजिए, आप मुझे साबिर पाएंगे, आप मुझे शाकिर पाएंगे, लेकिन मेरी ये गुजारिश है अपनी आंखों पे पट्टी बांध लीजिए, मेरी आंखों पे भी पट्टी बांध दीजिए, ताकि छुरी चलाते वक्त बाप की नजर बेटे की नजर से न टकराए, अगर नजर टकराएगी तो मोहब्बत पेदरी जोश में आएगी, शफ़क़त तेसरी जोश में आएगी, हुक्म खुदा की तामील में ताखीर हो जाएगी। ओ मेरे वालिद गिरामी आंखों पे पट्टी बांध लीजिए, आंखों पे पट्टी बांधी गई मैदान कर्ब मैदान मीना में, ये बातें सबको मालूम है, मुझे तफसील नहीं पेश करना है, मुझे यहाँ पे बताना ये है कि मैदाने मीना में हजरत इब्राहिम की आंखों पे पट्टी थी, लेकिन मैदाने कर्बला में अली असगर की लाश निगाहों के सामने है, इमाम हुसैन की आंखों पे पट्टी नहीं है, अली अकबर की लाश सामने है आंखों पे पट्टी नहीं है, अब्बास रमदार की लाश सामने है आंखों पे पट्टी नहीं है, कासिम की जवानी लुट गई आंखों पे पट्टी नहीं है। गौर कीजिए मैदाने मीना में भी नबी का लाल है, मैदाने कर्बला में भी नबी का लाल है, मैदाने मीना में हजरत इस्माइल है, मैदाने कर्बला में इमाम हुसैन है, मैदाने मीना में सब्र की इब्तिदा है।
صبر کی انتہا ہے، میدان منا کی قربانی بھی لاجواب ہے اور میدان کربلا کی قربانی بھی لاجواب ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرس عظیمی کانفرنس، فیضان شہیدان کربلا، علامہ قاری ذکر اللہ صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد ماشاءاللہ، زندہ باد، کیا بات ہے، زندہ باد ماشاءاللہ، اے ماشاءاللہ، زندہ باد، زندہ باد، کیا بات ہے، ہم میدان منا کی یادگار بھی مناتے ہیں اور میدان کربلا کی یادگار بھی مناتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ، اچھے رضا، پیارے رضا، سچے رضا، امام احمد رضا خان علیہ رحمت رضوان فرماتے ہیں، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن تھوڑ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے یہ نور، تیرا سب زرانہ نور۔ تو ہم اہلِ محبت ہیں، ایک بار اور ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں یا حسین، کتنی قوت آ گئی، سبحان اللہ، اور اس نام میں طاقت بھی بہت ہے، قوت بھی بہت ہے، یا حسین، یا حسین، یا حسین، سبحان اللہ۔ اے کربلا کی خاک، اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تم پہ لاش جگر گوشت بطول، مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگے رسول، ہے آج کربلا کا بیابا لہو لہو، صحرا دل فگار کا داما لہو لہو، سب دشتوں کو ہو جنگلو میدان لہو لہو، وہ رزمگاہ شاہ شہیدہ لہو لہو۔ نہ گھبراؤ مسلمانو، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے، وہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں، ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، زندہ باد، زندہ باد، اب چونکہ فرمائش کے تناظر میں تقریر ہوگی، حضرت علامہ سید فضل اللہ صاحب کے نام سے یہ فرمائش آئی تھی کہ حسین پاک کا ذکر ہو، حسین اعظم کا ذکر ہو، شہید اعظم کا ذکر ہو، تو ہم اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، ہم حضرت علی سے محبت کرتے ہیں، حضرت فاطمہ سے محبت کرتے ہیں، امام حسن سے محبت کرتے ہیں، امام حسین سے محبت کرتے ہیں، داماد پیغمبر، فاتح خیبر، جناب حیدر، شیر خدا، مشکل کشا، علی مرتضی، حیدر کرار، صاحب شمشیر ذوالفقار، دلدل سوار۔ ذرا اس محبت سے بولیں، ہاتھوں کو اٹھا کر، اس میں بہت طاقت ہے، اس نام میں بہت طاقت ہے، یا علی، بہت طاقت ہے، یا علی، یا علی، یا علی، رازدار خفی جلی ہے، جدھر بھی دیکھو علی علی ہے، گواہ مدینے کی ہر گلی ہے، جدھر بھی دیکھو علی علی۔ حضرت علی کے نام کا نعرہ لگانا بھی عبادت، وہ علی، پیارے علی، اگر اجازت ہو تو میں، سبحان اللہ، ایسے ایسے فنکار موجود ہیں، میں بھی پیش کر رہا ہوں، ایک شعر سماعت کریں، کہ دل میں بسا لو مومنوں الفت حسین کی، دل میں بسا لو مومنوں الفت حسین کی، جنت ملے کے جائے گی چاہت حسین کی۔ ایک شعر اور ہے قابل غور ہے، نانا کتنی بلندیوں پہ ہے قسمت حسین کی، سجدے میں سر حسین نے اپنا کٹا دیا، اللہ نے یہ ہے شان عبادت حسین کی۔ زندہ باد ماشاءاللہ، سبحان اللہ،
नौजवान आ ही गया है तो एक शेर और पेश फरमा ले, आप भी बोल दे सुभान अल्लाह। एक बार सारे हाजरीन बोले या हुसैन या हुसैन या हुसैन। एक शेर और देख ले के उम्मत ना न जाने के सब कुछ लुटा दिया, उम्मत बिना न जाने के सब कुछ लुटा दिया। उफ भी कहा न देखिए हिम्मत हुसैन की। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद माशा अल्लाह सुभान अल्लाह। वो हुसैन पैदा हुआ आका ने दाहिने कान में अजान कही, बाएं कान में तकबीर और जाने आलमीन मुरादुल मुश्ताकीन अनिसुल गरीबीन सिराजुल सालेकीन शमसुल आरेफीन शफीउल मुज़नबीन रहमतुल लिल आलमीन खातिमुन नबीगीन इमामुल अवलीन वल आखरीन ताहा व यासीन। सुभान अल्लाह बोले मोमिनीन आका दाता माँ बा मलजा शमसु दोहा बद्रु दोजा नूरुल होता ने फरमाया बेटा हुसैन ये तेरे नाना मुस्तफा की आवाज है, इस आवाज की लाज रखना, मेरी आवाज को पस्त मत होने देना, मेरी आवाज को बुलंद ही रखना। अल्लाह अकबर। हजरत इमाम हुसैन ने आंखें खोल कर नाना को देखा, नाना ने नवासे को देखा, नवासे ने नाना को देखा, नजर से नजर मिली और इशारे इशारे में इमाम आली मकाम ने बता दिया, ओ नाना अगर आवाज आपकी है तो कान भी हुसैन के हैं, मैं आपकी आवाज को पस्त नहीं होने दूंगा, आपकी आवाज को बुलंद ही रखूंगा। ओ नाना लोग मस्जिदों में कुरान की तिलावत करते हैं, मदरसों में कुरान की तिलावत करते हैं, खानकाहों में कुरान की तिलावत करते हैं, जंगलों में बयाबानों में सफर में हसर में खलबत में जलबत में कुरान की तिलावत करते हैं, रात में दिन में कुरान की तिलावत करते हैं, लेकिन जरूरत पड़ेगी तो आपका नवासा हुसैन नेजे पे चढ़कर कुरान की तिलावत करेगा। थर्रागे यजीद के सब लश्करों सिपाह नेजे पे जब हुसैन का सर बोलता रहा। नारे तकबीर नारे रिसालत या हुसैन या हुसैन। औलादे अली खानदाने अहले बैत नारे तकबीर सुभान अल्लाह। नकीब इजलास मंब अखलास हजरत मौलाना महबूब गौहर के दो शेर मुझे याद आ रहे हैं कि ऊंचा तो तेरे कद से कोई कद ही नहीं, दुनिया में तेरे जद सा कोई जद ही नहीं, वैसे तो मुअय्यन है समंदर की हदें भी, शब्बीर तेरे सब्र की सरहद ही नहीं। क्या बात है जिंदाबाद जिंदाबाद। जो हदीसे पाक पेश की मैंने तर्जमा समाप्त करें, नवासों से कितनी मोहब्बत थी प्यारे नबी को। हजरत उसामा इब्ने ज़ैद फरमाते तरक्तुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ज़ाता लैला फी बाज़िल हाजा। एक रात में प्यारे नबी की बारगाह में कुछ जरूरतों के तहत पहुंचा प्यारे नबी, इस हालत में तशरीफ लाए कि जिसमें अतर पे कंबल शरीफ था, तशरीफ फरमा है मुस्तफा और कंबल शरीफ उभरा हुआ। फरमाते हजरत उसामा इब्ने ज़ैद ला अदरी मा हुआ, मैं नहीं जानता था कि आका की गोद में क्या है। मैंने पूछा या रसूल अल्लाह मेरी माँ मेरे बाप आपके कदमों पे कुर्बान, मा हादल्लदी انت مشتمل علي وقا کمبل شریف اوپر ہوا ہے آپ کی گود میں کیا ہے پیارے نبی نے فرمایا دیکھو گے عرض کی ہاں دیکھوں گا فکشفہو آقا نے کمبل کھولا آپ اپنا منہ کھولیے بولیے سبحان اللہ صحابی فرماتے آقا کے دائنے زانو پر امام حسن بیٹھے تھے اور بائیں زانو پر امام حسین بیٹھے ہوئے تھے فرمایا حادان ابن آیب ابن ابن تی یہ دونوں میرے بیٹے ہیں اور میری بیٹی فاطمہ زہرہ کے بیٹے ہیں اب آقا نے دعا کی اللہم انی احبہما فاحبہما آقا نے دعا کی مولا میں دونوں نوازوں سے محبت کرتا ہوں تو بھی میرے دونوں نوازوں سے محبت فرما
और आगे जो दुआ है उसमें आका ने हम सबको शामिल कर लिया। आका ने दुआ की वाहिबा मैं युहिबुहुमा, ए मौला जो भी मेरे नवासों से मोहब्बत करे तू उन सबसे मोहब्बत फरमा, जो भी मोहब्बत करे जो भी हिंदुस्तान वाले करें वो भी, जो भी पाकिस्तान वाले करें वो भी, जो भी तुर्किस्तान वाले करें वो भी, जो भी अफगानिस्तान इंग्लिस्तान वाले करें वो भी, जो भी अमेरिका जर्मनी जापान होलैंड मॉरिशस मलेशिया श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया जिम्बाब्वे चीन नेपाल बांग्लादेश भूटान इंडोनेशिया मलेशिया सीरिया अल्जीरिया वाले करें वो भी, जो भी जुगौलिया वाले करें वो भी, जो भी चकिया वाले करे वो भी, जो भी जिंदाबाद जिंदाबाद चंपारण मशरकी चंपारण वाले करे वो भी, जो भी मोतिहारी वाले करे वो भी, जो भी हिंदुस्तान वाले करे वो भी, और कब्रिस्तान वाले करे वो भी, मोहब्बत करे मौला तू सबसे मोहब्बत फरमा, सब शामिल हैं। अल्लाह अकबर तो महले मोहब्बत है, इमाम हुसैन का इम्तिहान लाजवाब, इमाम हुसैन की हिम्मत लाजवाब, इमाम हुसैन की ताकत और कुव्वत लाजवाब, इमाम हुसैन की शहादत लाजवाब। अल्लाह अकबर मैदान करबला की वो झलक अगर पेश किया जाए कि हजरत अली अकबर की भी तफसील शहादत, हजरत कासिम की भी तफसील शहादत, अब्बास रमदार की भी तफसील शहादत, हजरत औनो मोहम्मद की भी तफसील शहादत, हजरत अली असगर की वो तशनगी और हजरत इमाम अली मकाम की शहादत तो दो तीन घंटे चाहिए। मैं शहादत भी कभी बयान कर दूंगा। मैं ये बता दूं जब इमाम हुसैन भी शहीद हो गए मैदान करबला में, जुमा का दिन था 56 साल 5 महीना 5 दिन उम्र शरीफ है, मुहर्रम का महीना है 10 तारीख है, अल्लाह अकबर जामे शहादत इमाम हुसैन ने नोश किया और दुनिया को ये तालीम दी, न मस्जिद में न बैतुल्लाह की दीवारों के साए में नमाज़ें अदा होती है तलवारों के साए में, शहीद होते होते यजीदियों से मुखातब होकर फरमाया हरी है शाखे तमन्ना अभी चली तो नहीं, इश्क की आग है दिल में अभी बुझी तो नहीं, जफा के तेज से गर्दन वफा शियारों की कटी है परसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं, शहीद हो गए बाबे हुसैन। 10 मुहर्रम का दिन गुजर गया, 11वीं रात आई, 11वीं शब आई, उसको शामे गरीबा कहते हैं। ऐसी शब के हजरत ज़ैनब, हजरत उमर रुबाब, हजरत सकीना, हजरत सैयद गुलाबेदीन पर्दा नशीना ने हरम सब भूखी है प्यासी हैं। दिन गुजर गया, मगरिब के बाद हर तरफ सन्नाटा, खेमों में आग लगा दी गई थी, सामान लूट लिया गया था, पर्दा नशीना ने हरम की चादर भी छीनी गई थी। अल्लाह अकबर, ऐसी बेकसी और ऐसी बेबसी के चश्मे फलक भी रो रही थी, जमीन गिड़गिड़ा रही थी, हवा फजा जम्मो, ऐसी सूरत में हजरत ज़ैनब एक टूटी हुई तलवार लेकर खेमे के करीब खड़ी थी। माँ बहनों तुम बिलखुसूस तवज्जो से सुनो, हजरत ज़ैनब कौन है तुम जानती हो? अगर बता दूं तो याद रखना भूलना मत, इमाम हुसैन की बहन है हजरत ज़ैनब, इमाम हुसैन की बहन हजरत ज़ैनब, हजरत फातिमा की बेटी है हजरत ज़ैनब, मौला अली की बेटी है हजरत ज़ैनब, पैगंबर इस्लाम की नवासी ज़ैनब, और वो हिम्मत और वो मैयत कि अल्लाह पर शायद ये कहने पे मजबूर है कि कभी हुसैन कभी फातिमा कभी ज़ैनब, जहाँ पे जैसी जरूरत थी बन गई ज़ैनब। हजरत ज़ैनब टूटी भी तलवार लेकर खेमे के करीब खड़ी थी, इधर यजीदी पानी भी पी रहे थे, खाना भी खा रहे थे कि चंद यजीदियों ने कहा कि हुसैन के साथ जो औरतें आई हैं वो प्यासी हैं भूखी हैं, उन्हें भी कुछ खाना भेज दो, उन्हें भी कुछ खाना भेज दो। खुद की बीवी को खाना दिया गया, पानी दिया गया कि लेकर से मैं ज़ैनब की तरफ जाओ, जनाबे हुर शहीद की बीवी पानी लेकर चली, खाना लेकर चली, हजरत ज़ैनब ने देखा कि कोई आ रहा है, साया नजर आया, तो अंधेरी रात थी, उन्होंने आवाज लगाई कौन है वही, रुक जा खबरदार खेमे की तरफ मत आना, तुम्हें जो कुछ लूटना था तुमने दिन में लूट लिया, मेरे बच्चे अभी अभी सोए हैं, परेशान मत करो,
अगर लूटना ही है तो दिन के उजाले में लूट लेना। मेरे बच्चे तीन दिन से प्यासे, अभी अभी उनको नींद आई है, खबरदार खेमे की जानी मत आना। पुर शहीद की बीवी ने कहा, ओ हजरत ज़ैनब, मैं आपके लिए पानी लाई हूँ, मैं आपके लिए खाना लाई हूँ। हजरत ज़ैनब ने फरमाया, ले जाओ खाना, मुझे नहीं चाहिए खाना, ले जाओ पानी, मुझे नहीं चाहिए पानी। अरे वो बहन कैसे पानी पिएगी जिसका भाई तीन दिन का प्यासा शहीद हुआ हो, वो बहन कैसे पानी पिएगी जिसके भाई अब्बास अलमदार पेरे फरात से मशकी जबर कर चला हो, रास्ते में शहीद हो गया हो, वो माँ कैसे पानी पिएगी जिसके लाल औनो मोहम्मद से शहीद हो गए हो, वो फूफी कैसे पानी पिएगी, अरे जिसका पति जाली अकबर शबीए पैगंबर पानी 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 करता मतलब तोड़ दिया हो, वो फूफी कैसे पानी पिएगी जिसका पति जाली असगर छह माह का जबान निकाल कर बार बार पानी की एक एक बूंद का मुतालबा कर रहा हो। फूफी ज़ैनब माजूर हो, मजबूर हो, नहीं चाहिए पानी, ले जाओ पानी और यजीदियों को बता देना, ओ यजीदियों तुमने पानी बंद किया कोई बात नहीं, लेकिन कान खोल कर सुन लो, यहाँ नहरे फरात पे तुम्हारा रब ज़्यादा हौस ए कौसर पर ज़ैनब के नाना का कब्जा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, खानदान अली, जिक्र शहदाए करबला, नारे तकबीर, उनकी बीवी कदमों पे गिर गई है, गुजारिश कबूल करें, कुछ पानी कबूल कर लीजिए, कुछ खाना कबूल कर लीजिए। आपने कबूल फरमाया और सबसे पहले फरमाया, ज़ैनब कहाँ हो बेटी, आ जाओ, पानी आ गया, पानी आ गया। ये कान हजरत सकीना के कान में आई, ये आवाज कान में आई, फूफी पानी, हाँ बेटी पानी आ गया। हजरत सकीना कहने लगी, चचा अब्बास अलमदार दिन में पानी के लिए गए थे, अब पानी लेकर आए हैं, तुम कहाँ हैं, मैं उनसे पूछूंगी, इतनी देर कहाँ लगी, इतनी ताखीर क्यों हुई, कहाँ है चचा अब्बास। अल्लाह अकबर, हजरत ज़ैनब रोने लगी, ओ सकीना, तुम्हारे चचा फरात के किनारे सो रहे हैं, ये पानी हुर शहीद की बीवी कराई है, बेटी पानी पी ले, एक प्याले में पानी दिया, तो सकीना ने पूछा कि फूफी आपने पानी पी लिया क्या, आपने पानी पी लिया क्या। हजरत ज़ैनब ने फरमाया, तू सबसे छोटी है और पहले छोटी पानी पिएगी, फिर मैं पानी पीऊंगी। हजरत सकीना पानी का प्याला लेकर मैदान की तरफ भागने लगी। हजरत ज़ैनब ने पूछा, सकीना कहाँ जा रही हो, सकीना ने कहा, आप फरमाती है सबसे छोटी तुम हो, मैं सबसे छोटी नहीं, मुझसे भी छोटा मेरा भाई अली असगर है, वो कई दिनों का प्यासा है, पहले मैं उसे पानी पिलाऊंगी। कहाँ हो अली असगर, कहाँ हो अली असगर, आ गया पानी अली असगर, कहाँ हो, आ जाओ। ये कैफियत देखकर परदर्शन नशीना ने हरम रोने लगी। हजरत कुम्मे रोबाब रो रही हैं, बीमार ज़ैनुल आबिदीन रो रहे हैं, अल्लाह अकबर, मैदान करबला में जुल्म पर बरियत की वो दास्तान रकम हुई है कि तारीख इंसानियत ऐसी दास्तान पेश करने से कासिर है, लेकिन मुस्तफा जान रहमत ने मुस्कुरा कर फरमाया, हुसैन तुम इम्तिहान में कामयाब हो गए और चमन इस्लाम को अपने खून से तुमने ऐसा लालसार कर दिया है कि चमन इस्लाम कयामत तक लहलहाता रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह हू अकबर, जिंदाबाद, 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 माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद। अल्लाह अकबर, कबीरा, रात ढलती जा रही थी, रात का आधा हिस्सा गुजर गया, हजरत ज़ैनब फूटी हुई तलवार लेकर खेमे के करीब खड़ी थी और पहरा दे रही थी, कभी हुसैन, कभी फातिमा, कभी ज़ैनब, जहाँ पे जैसी जरूरत थी बन गई ज़ैनब, हाथ में टूटी हुई एक तलवार खेमे के दरवाजे पे खड़ी है। एक शख्स घोड़े पे सवार होकर खेमे की तरफ चलता हुआ आ रहा था। हजरत ज़ैनब ने कहा, कौन है आने वाला, वहीं रुक जाओ, खबरदार मेरे खेमे की तरफ मत आना, मैं मुस्तफा की नवासी ज़ैनब हूँ, मैं हुसैन की बहन ज़ैनब हूँ, मैं अली की बेटी ज़ैनब हूँ, मैं खातून जन्नत फातिमा की बेटी ज़ैनब हूँ, खबरदार खेमे का रुख मत करना, मेरे बच्चे अभी अभी सोए हैं, इन्हें परेशान मत करना। लेकिन घोड़े पे सवार वो शख्स खेमे की तरफ चलता रहा, बढ़ता रहा। हजरत ज़ैनब ने कहा, अगर तुमने नहीं रुकोगे तो मैं अभी अपने
बाबा अली को आवाज दूंगी, इस वक्त वही मेरी मदद करेंगे। हुसैन नहीं है, कासिम नहीं है, अली अकबर नहीं है, अब्बास नहीं है, मैं अपने बाबा अली को बुलाऊंगी, वो मेरी मदद करेंगे। तब तक के वो सवार हजरत ज़ैनब के करीब पहुंच गया और घोड़े से नीचे उतर कर नकाब पलट दिया। फरमाया, बेटी मैं तेरा बाबा अली तेरे सामने खड़ा हूं। हजरत अली को ज़ैनब ने देखा और कदमों को पकड़ कर कहने लगी, बाबा दिन में आपके नूर नजर हुसैन शहीद हुए, आप उस वक्त कहां थे? अली अकबर शहीद हुए, आप क्यों नहीं आए? कासिम शहीद हुए, आप क्यों नहीं आए? अली असगर को प्यासा शहीद किया, आप क्यों नहीं आए? आप क्यों तशरीफ लाए हैं? हजरत अली ने फरमाया, बेटी अगर मैं दिन में आ जाता तो एक भी यजीदी बचकर नहीं जाता, मैं तो नहीं आया लेकिन तुम सब